कैसे हो भाई लोगों। तो आज मैं आपके लिए लाया हूँ 2 और गट्टू। तो चलिए आज की वीडियो में हम इनकी अनबॉक्सिंग करेंगे और मैं आपको रियल और फेक की कुछ टिप्स भी दूंगा। तो चलिए वीडियो करते हैं शुरू। तो दोस्तों ये देखिए, ये ग्रीन कलर का गट्टू है। तो यार पहली टिप हो जो होगी वो देखिए, ये ओरिजिनल है, ये होलोग्राम लगा हुआ है साइड पर। ठीक है, ये आप देख लीजिए, ये लगा होना चाहिए साइड से ही, आप चेक कर लेना गट्टू। ठीक है, तो देखिए ये होलोग्राम जिस पर होगा तो वही वाला गट्टू आप लेना, साइड पर जरूर चेक करके। और अब मैं आपको इसका एक बीच में एक ना गाइस, ये सिरे के ऊपर होलोग्राम लगाती है कंपनी, तो वो भी लगा होना चाहिए। तो चलिए वो मैं पहले आपको बाहर से बताता हूँ कैसे देखना है। ये देखिए, ये बाहर से ही आपको स्टिकर सा दिख रहा है ना, ये देखिए ये स्टिकर लगा हुआ है। तो ये स्टिकर आपको बाहर से देखना पड़ेगा। अगर आपको ये दिख गया तो गट्टू को ले लेना भाग के, तो ओरिजिनल गट्टू होगा वो। ठीक है, और ये देखिए ये साइड में ना स्टिक्स के भी वो कट लगे हुए होंगे गट्टू के। ठीक है, और अब मैं ये ब्लू वाला कलर की बात करता हूँ। ये देखिए ये स्टिक्स लगी हुई हैं, स्टिक्स के ना कट लगे हुए हैं गट्टू में। ठीक है, ये ब्लू कलर है, देख सकते हैं। इसके ऊपर भी साइड पर होलोग्राम है और बीच में भी है होलोग्राम, देख सकते हैं। इस साइड भी है और ये कट लगे हुए हैं 2। ठीक है, ये देखिए ये 2 कट लगे होंगे, ये स्टिक्स के लिए हैं गाइज, 2 कट। और ये लगा हुआ है इसका बीच में होलोग्राम। ठीक है, तो ये लगा होना चाहिए, देख सकते हैं कांच पूरा चमक रहा है। और ये 600 रुपये का एक पीस है। ठीक है, तो चलिए अब मैं जो है, तो दोस्तों चलिए अब मैं इस गट्टू को खोल लेता हूँ, ग्रीन कलर वाले को। और चलिए तो इसकी यार अनबॉक्सिंग करते के दिखाता हूँ मैं आपको। तो चलिए इसको खोलते हैं। तो ये खुल रहा है और ये देखिए। तो गाइस आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर देना यार। ठीक है, और ये देखिए इसके ऊपर ना ये एक होलोग्राम है, पर्ची सी लगी हुई है, और इसके ऊपर मोनोगाइड भी लिखा हुआ है। ये देखिए, ये कंपनी ही लगाती है स्टिकर, ओरिजिनल वही होएगा जिसके ऊपर ये होलोग्राम मिलेगा आपको। ठीक है, अगर आपको ये ना मिले तो आपका गट्टू डुप्लीकेट है। और कांच देख सकते हैं आप डोर के ऊपर। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो कर देना लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना आने वाली वीडियोस को देखने के लिए। और बेल वाला आइकन ज़रूर दबा देना। और इंस्टाग्राम पर मुझे आप फॉलो कर लो, कोई भी अब बात पूछना चाहते हो तो वहाँ पूछ सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो बाय बाय दोस्तों, बाय बाय, जय हिंद दोस्तों।